सो हेलो एंड वेलकम टू एवरीवन। तो आज एक ड्राइंग्स है, इसमें दो सर्किट्स है। ठीक है, इसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो दोनों सर्किट है ना, इसमें पाइपिंग वगैरह कैसे करते हैं, डेफिनेट कैसे लेते हैं उसका इंडेक्स के हिसाब से। तो पहले देखिए, इसमें एक इधर है सर्किट, कितना एचपी का मशीन है। यहाँ पे 12 और 14, 24, 26 एचपी का मशीन है। ठीक है, अब यहाँ से कितना, ये आउटडोर, दो आउटडोर लगा हुआ है, इसमें इंडोर कितना लगा हुआ है, यहाँ पे 1, ये 2, 3, 4, 5, 6, ये 6 इंडोर मिला के पूरा एक सिस्टम कंप्लीट हुआ है। और इसमें पाइपिंग, साइजिंग और रूटिंग वगैरह हुआ है। ठीक है, तो ये कैसे करते हैं मैं दूसरे वीडियो में बनाया हूँ, पहले आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये कि ये सर्किट का होगा। फिर दूसरा सर्किट है, दूसरा सर्किट में कितना एचपी का मशीन है, 8 और 8, 16 एचपी का है। इसमें कितने मशीन लगा हुआ है जो इंडोर है, 1, 2, 3, 3 इंडोर लगा हुआ है। ठीक है, इसमें भी सेम पाइपिंग, रूटिंग, साइजिंग जो भी आप लोगों को देखना है वो दूसरे वीडियोस का लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो ये ऐसे डिजाइन करते हैं। ठीक है, तो डेप्थ में सीखने के लिए आप लोग वीडियो को चेकआउट करें और प्रैक्टिस करते रहें। थैंक यू।